सो दिस इज वन ऑफ द मोस्ट आस्ड क्वेश्चन कि डेयरी प्रोडक्ट्स कंज्यूम करने चाहिए या नहीं करने चाहिए. एंड दिस टॉपिक इज लाइक द हॉट टॉपिक. उसके इतने आर्टिकल्स वाद विवाद चलते रहते हैं. सो डॉक्टर रेखा मेंशन्ड दैट दो आयुर्वेदा में कहा जाता है कि आप दूध का सेवन करें. इनफैक्ट माई पेरेंट्स सोने से पहले दूध पीते ही पीते हैं. इनफैक्ट मेरी मम्मी अभी पूछ के गई, देखो दूध पीना ऐसे. सो डॉक्टर रेखा ने मेंशन किया दैट इन हर प्रैक्टिस शी इज ऑब्जर्व्ड कि जो लोगों को हार्मोनल इश्यूज होते हैं, डायबिटीज हैं, तो वो दूध अवॉइड करते हैं, तो उनके लिए बेटर होता है. वन क्वेश्चन वॉज आस्क्ड बाय वन ऑफ माई फॉलोअर्स. शी सेड दैट शी हैज पीसीओडी. ओ बाय द वे, जिनको पीसीओएस है दे शुड बी हैविंग आलमंड मिल्क और ओट मिल्क. Alright, so coming back to the question that was asked, she said that उनको बहुत जल्दी ठंड लग जाती है. क्या उनको डेयरी प्रोडक्ट्स कंज्यूम करने चाहिए? उनको बटर मिल्क पसंद है पर वो जब कंज्यूम करती हैं तो दो दिन बाद उनको कोल्ड हो जाता है, तो क्या करें? तो डॉक्टर रेखा ने इसका रिस्पॉन्स भेजा है दैट कैसे बनाया जाता है बटर मिल्क उस पर डिपेंड करता है. तो अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदा आप बटर मिल्क कैसे बनाते हैं, मैं बस उनका भी पोस्ट ऐड करने वाली हूँ और उनका इंस्टा हैंडल भी ऐड करने वाली हूँ. सो दैट यू कैन फॉलो हर, आस्क क्वेश्चंस, टेक ऑनलाइन अपॉइंटमेंट्स, व्हाटसोएवर सूट्स यू एंड सूट्स हर. तो आई एम गोइंग टू जस्ट पोस्ट दैट बटर मिल्क कैसे बनाया जाता है, उसको कंज्यूम कैसे किया जाए. कहा जाता है ना कि खाना जैसे बनाते हैं उस पर डिपेंड करता है. खाना जब प्यार से बनता है तो उसका स्वाद ही अलग होता है. The next question is actually this. What is the correct way of cooking? Correct way of cooking according to Ayurveda. According to Ayurveda, the cooking should be as such to make the food digestible. So any food can be cooked properly to make a food digestible. So this is what I was mentioning during the live with Smriti also. Say for example, chana. You want to cook it and make it light for you. It should be digestive. We all know that chana has a lot of gas in it, but we can't remove all of it, but some of it can be removed. So how you have to cook chana is, first you need to soak it for at least 4 to 5 hours. Soaking is also a processing. So according to Ayurveda, anything that you process becomes lighter and lighter. The more processing it goes through, the more lighter it becomes. Processing does not mean like the modern processing. It means the stages of, you know, the kind of things that you are doing to something, to a food, to make it transform. So for transformation, it's called processing. So you have chana, you soak it for 4-5 hours. That is the first level of processing. Then the second thing that you can do is you can strain all the water. And then you can dry it, like roast it, dry roast it in a pan. And then, not too much, then take this out and then pressure cook it. And once you pressure cook it, cook in ghee and add some spices to it. And when I say spices, I don't mean to use, you know, red chili powder and things like that. Try and use like green chili, try and use long pepper, small pepper. You know, your cinnamon, your cardamom, whatever little spices that you have at home, try and add to this and you cook it in ghee. So with all these processing, like ghee enhances digestion, spices enhances digestion, processing enhances digestion. If you look at the overall picture, it helps a lot in digesting and making the food lighter. So this should be an ideal way. In this way, every food that you have has to be cooked. Ayurveda tells don't have any uncooked raw food, even sprouts, because it is less digestive. That's why you have to have food which is nicely cooked, well cooked, and well processed. Thank you. All right. So the next most demanded and asked question is, jinko diabetes hai, wo weight loss kaise kare? So PCOD, PCOS jinko hai, wo Dr. Rekha ne bata diya. Diabetes jinko hai, wo weight loss kaise kare? Unfortunately, wo ek video nahi bana paaye. So I had a conversation with her on the phone and she mentioned कि जिनको डायबिटीज होता है उनका काफा लेवल ज्यादा होता है, तो उनको उसको हमें कम करना होता है. तो मीठी चीजें कम खाएं. अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप सिर्फ जो मीठा है जो हमें पता है वही कम खाएं.
सी अगेन मेरे मुंह में पानी आ गया, चमचम। कल दिवाली थी ना, तो चमचम और मूंग दाल की जो बर्फी होती है ना, सो सिर्फ ये मीठा कम करने से, चॉकलेट्स कम करने से नहीं, जो खाना होता है, जो कार्ब्स होते हैं उसमें जो शुगर लेवल होता है, कार्ब्स लाइक राइस, वीट, रागी, ये कम खाना चाहिए, कंट्रोल में खाना चाहिए जिनको डायबिटीज है। कहा जाता है कि चावल बिल्कुल नहीं खाने चाहिए जिनको डायबिटीज है, बनाना कम खाना चाहिए, मधुरसा जिसमें कम हो, सो जो डायबिटिक है वो अवॉइड करें। एंड टॉकिंग अबाउट बनाना, आई थिंक सो बनाना, केला इज अ ब्रिलियंट फ्रूट। आप वेट लॉस पे हैं तो नहीं खाऊंगी, नहीं खाऊंगा मत करना, बिकॉज इफ यू नॉट डायबिटिक देन प्लीज हैव सुबह खाली पेट इलायची केला जो छोटा वाला होता है, बेचारा बनाना इज द मोस्ट अंडर रेटेड बट वन ऑफ द बेस्ट फ्रूट्स यू कैन हैव। एक तो आपको कुछ ज्यादा एफर्ट नहीं मारना पड़ता, ऐसे किया घप मुंह में डाल लिया। इट्स वेरी हाई इन फॉस्फोरस, इन पोटेशियम, इन कैल्शियम एंड इट गिव्स यू इंस्टेंट एनर्जी, सो व्हेन यू गेट अप इन द मॉर्निंग। एंड वन ऑफ माई IGTVs जिसमें मैंने मेंशन किया था अबाउट वेट लॉस एंड हाउ आई डिड इट इन ऑल द साइंटिफिक थिंग्स, आई हैड मेंशन कि जब हम रात को सोते हैं हमारा शुगर लेवल ड्रॉप होता है, इसलिए जब हम सुबह उठते हैं तो हम थोड़े क्रैंकी होते हैं बिकॉज हमारा शुगर लेवल ड्रॉप होता है। इसीलिए बच्चा सोते हुए, जब सो रहे होते हैं, जब इन्फेंट्स होते हैं, वो रात को उठ उठ के रोते हैं, तो उनकी मदर्स को उनको मिल्क फीड करना होता है। अब बच्चे तो बोल नहीं सकते, वो क्यों रोते हैं, बिकॉज उनका शुगर लेवल ड्रॉप हो रहा होता है। सो व्हेन यू गेट अप इन द मॉर्निंग, आई थिंक सो हैविंग अ इलायची केला इज वन ऑफ द बेस्ट थिंग्स यू कैन डू। ऑल राइट, सो कमिंग बैक टू वेट लॉस थ्रू आयुर्वेदा, जिनको डायबिटीज है और वेट लॉस करना है, आप अपने खाने में हल्दी यानी टर्मरिक इंक्लूड करें। ये तो करना ही पड़ेगा, मतलब बाहर वाले हल्दी को पेटेंट करवाने में पड़े हुए हैं। आप स्टारबक्स बोल दिया अब तो नाम, स्टारबक्स जाओ तो अब्रॉड स्टार्ट हो गया है टर्मरिक लाते। आई मीन रियली, हल्दी हर घर में पाई जाती है हमारे इंडियन हाउस होल्ड में। इनफैक्ट जो भी किचन में मिलता है ना, आप प्लीज अपनी मम्मा के साथ बैठ के टाइम पे टाइम स्पेंड करो, अपनी दादी नानी के पास बैठो, इतना नॉलेज है ना उनको, यू डोंट नीड मेडिसिन एंड ऑल ऑफ दैट। आपका किचन ही एक भंडार है ऑफ एवरीथिंग दैट यू रिक्वायर टू गेट हेल्दी। ऑलराइट, लेट मी नॉट डिविएट। सो जिनको डायबिटीज है, टर्मरिक यानी हल्दी अपने खाने में जरूर से इंक्लूड करें, आंवला इंक्लूड करें, जो खाने, जो पदार्थ हैं खाने के जो बिटर टेस्ट में होते हैं, जैसे नीम हो गया, आपका करेला हो गया, आपका आर्टिचोक हो गया, डैंडेलिन, एंड शी मेंशन बटरमिल्क कुछ होता होगा आयुर्वेदा में, तो ये चीजें आप प्लीज इंक्लूड करें। और जैसे मेरे घर में भी गुड़ बहुत खाया जाता है, खाने के बाद गुड़ खाया जाता है, अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदा बाय द वे खाने के पहले आपको एक्चुअली गुड़ खाना चाहिए। दिस इज अगेन समथिंग आई हैड मेंशनड इन वेट लॉस टॉपिक दैट इज अवेलेबल ऑन IGTV, कि मुझे एक आयुर्वेदिक डॉक्टर ने बोला था कि खाने से आधे घंटे पहले आप गुड़ खाएं, इट हेल्प्स इन डाइजेस्टिंग द फूड। तो खैर मेरे घर में तो बोलने के बावजूद खाने के बाद खाया जाता है, क्योंकि उनको मीठा चाहिए होता है। तो कहा जाता है ना कि अरे जैगरी तो हेल्दी शुगर है, नॉट फॉर डायबिटिक पीपल, सो प्लीज अवॉइड। एंड डॉक्टर रेखा ऑल्सो मेंशनड कि PCOD, PCOS कैन बी रिवर्स थ्रू आयुर्वेदा। हाउ ब्रिलियंट इट इज। ओके, कमिंग बैक, वन मोर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग दैट शी मेंशनड इज डायबिटिक जो लोग हैं उनको हनी यानी शहद कंज्यूम करना चाहिए, बट नॉट द हनी दैट इज बॉटल्ड, वो हनी नहीं जो मार्केट में अवेलेबल है, क्योंकि ऑनेस्टली जो भी हनी के जो बॉटल्स अवेलेबल होते हैं इन द मार्केट, जो पैकेज आते हैं, इट्स प्राइमरीली शुगर। तो अगर आपको शहद कंज्यूम करना है, उसका सेवन करना है, तो बहुत सारी जगह जो मधुमक्खी के छत्ते होते हैं, भैया लोग आते हैं और वो उसी समय उधर से शहद निकालते हैं। मैंने वो शहद खाया हुआ है, वन ऑफ माई फ्रेंड्स की डाइट, उसका स्वाद ही अलग होता है। तो अगर आपको शहद का सेवन करना है फॉर द डायबिटिक पीपल, एकदम प्योर हनी का सेवन करें, पैकेज्ड बिल्कुल ना करें। सो डॉक्टर रेखा हैज आंसर्ड ऑल द क्वेश्चंस दैट वर आस्क्ड बाय यू, जो भी सवाल आप लोगों ने पूछे थे वेट लॉस थ्रू आयुर्वेदा के लिए, डॉक्टर रेखा ने सब कुछ आंसर कर दिया। शी इज आयुर्वेदिक डॉक्टर जो दुबई बेस्ड हैं,
तो उनको रिकॉर्डेड वीडियोस भेजने पड़े क्योंकि वेट लॉस थ्रू आयुर्वेदा पार्ट वन जो IGTV में अवेलेबल है उसमें बहुत दिक्कत आई थी बिकॉज ऑफ इंस्टाग्राम के वट एवर रूल्स एंड रेगुलेशन से है. सो देन आई रिक्वेस्टेड कि आपके जो भी क्वेश्चंस हैं उनके आंसर्स वो रिकॉर्ड करके दे दी. तो खाना कैसे बनाते हैं, मेंस्ट्रुअल साइकिल को कैसे रेगुलेट करना है, उसके लिए क्या हर्ब है, डायबिटिक लोग हैं तो वेट लॉस कैसे करना है, एंड आपकी जैसे आपकी दोषास हैं, जैसे आपका बॉडी कॉन्स्टिट्यूशन है उसके हिसाब से आपको क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, कितने घंटे सोना चाहिए, ये भी सवाल पूछा गया था. सब सवालों के जवाब डॉक्टर रेखा ने दे दिए, मैंने सब लिखे भी हुए थे. सो वंडरफुल सेशन ऑन वेट लॉस थ्रू आयुर्वेदा विद मी स्मृति कालरा. संडे लाइव सेशन हर संडे हम करते हैं 9 बजे लाइव सेशन. टॉपिक आप चूज करते हो. तो कमिंग संडे क्या होना चाहिए टॉपिक मैसेज कीजिए बिकॉज दीज संडे लाइव सेशंस आर फॉर योर बेनिफिट. इट इज फॉर यू नो एजुकेटिंग ourselves. लाइक मुझे बहुत अच्छा लगता है नई नई चीजें जानना, तो आपके साथ साथ मैं भी चीजें नई जानती हूँ, समझती हूँ, अपनी नॉलेज बढ़ाती हूँ. एंड प्लीज शेयर इट विद एवरीवन. अगर आप कुछ सीख रहे हैं और आप अपने फ्रेंड को या घर वालों को बताएंगे तो आप बहुत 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 पुण्य का काम कर रहे हैं. सो डू शेयर दीज IGTV वीडियोज और इफ यू डोंट वांट टू शेयर वट एवर यू लर्न फ्रॉम इट इम्पार्ट द नॉलेज बिकॉज सोशल मीडिया इज यूजिंग अस. लेट अस यूज द सोशल मीडिया फॉर आवर बेनिफिट. Thank you so much for tuning in Sunday live sessions with me, Smriti Kalra. Next Sunday, kya hoga topic? Please do let me know. I'll see you next week, Sunday 9 p.m. Namaste.